हेलो गाइस, मैं हूँ वेदांत बाहेकर और स्वागत है आपका वेदांत बाहेकर इस यूट्यूब चैनल पे। और आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। अपने यूट्यूब का थंबनेल देखकर तो समझ ही लिया होगा, यस, एलएचबी राजधानी एक्सप्रेस के कोच का डिटेल्ड मॉडल। तो आइए देखते हैं। तो यह था मैंने बनाया हुआ राजधानी एक्सप्रेस के कोच का डिटेल्ड मॉडल। इसकी डाउनलोड लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी है, तो चाहे तो आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो। अभी हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।